आज मैं आपको आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर से हिकअप्स यानी हिचकी आने के पॉइंट बताने जा रही हूँ। जो हिचकी खाना खाते टाइम भी आने लग जाती है, लोगों की रुकती नहीं है। कभी कभी उनकी हिचकी इतनी लंबी होती है, पूरा दिन हिचकाते रहती हैं। तो ये प्रॉब्लम आपकी इंडाइजेशन की वजह से होती है। तो आपका जब डाइजेशन प्रॉपर हो जाएगा, यानी लीवर और स्टमक का जो एनर्जी होती है डिस्टर्ब हो जाती है, आप कुछ भी खाते हो तो ऊपर की तरफ भागने लगता है, जो नीचे की तरफ डाइजेशन होना चाहिए वो नहीं हो पाता है। तो उसके लिए ज़रूरत होगी आपको डॉक्टर टिप की। ये पॉइंट्स पहले हाथ पर लोकेट करके बता रही हूँ आपको। पेन से मार्कर से नहीं लगाना है, उसकी जगह उसमें मेथी दाना लगाना है। तो देखिए, मिडिल फिंगर में एक पॉइंट आएगा इंडेक्स फिंगर साइड, ये लेफ्ट मिडिल फिंगर रहेगा। दूसरा पॉइंट आएगा रिंग फिंगर साइड, और 3 पॉइंट आपके बैक साइड आएंगे। देखिए फ्रेंड्स, देखिए 2 पॉइंट आपके रिंग फिंगर साइड रहेंगे, एक जॉइंट पे होगा, एक जॉइंट से थोड़ा ऊपर की तरफ होगा, और एक पॉइंट आपका इंडेक्स फिंगर के साइड रहेगा, जॉइंट से अपर वाले जॉइंट से नीचे की तरफ साइड में इंडेक्स फिंगर की साइड। तो आपको मेथी दाना लेना है, पेपर टेप पे इस तरह से लगाना है, और इन पॉइंट्स के ऊपर अप्लाई कर देना है। 6 से 12 घंटे लगे रहने दीजिए, और डेली मेथी दाने को चेंज करिए। डेली न्यू मेथी दाने लगेंगे, कुछ दिन लगाइए, तो आपकी इंडाइजेशन की वजह से ये प्रॉब्लम रेज हो रही है, प्रॉब्लम सही हो जाएगी। और जब भी आपको टाइम मिले इस तरह से प्रेशराइज ज़रूर करते रहिए, और डेली इन पॉइंट को चेंज करिए, और नेचुरल तरीके से आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। थैंक यू फ्रेंड्स।